चलो गाइस देखते हैं। ओ डार्लिंग कहाँ जा रही हो? रुक, तेरे को तो मैं बताती हूँ। यार विपिन चलना एक बार, ये बहुत परेशान कर रहा है वो। ये तो किसको तो मैं बताता हूँ। गुस्से में। हाँ भाई क्या दिक्कत है तेरे को? तू छेड़ता रहता है इसे। हाँ भाई नहीं मानेगा। हो अंडरवर्ल्ड में जिक्र यारा के नाम का। अरे चलो चलो, इसको तो कुछ नहीं हुआ, चलो। अरे बाप रे, कुछ नहीं हुआ। तुम्हारे बड़बू